आधे हिंदुस्तान में इस वक्त जल साम्राज्य है। पहाड़ से लेकर मैदान तक सैलाब का संग्राम देखने को मिल रहा है। बारिश और बाढ़ की आफत में देश के कई राज्यों में लोगों के जनजीवन पर असर पड़ा है। बिहार, असम, राजस्थान, उत्तराखंड से लेकर हिमाचल तक लगातार हो रही बारिश मुसीबत का सबब बन रही है। बांध टूटा, घर छूटा, घर डूबा, घरौंदा डूबा, डूबा खेत और खलिहान। बारिश बाढ़ से असम, बिहार बेहाल। मरुधरा में आफत का सैलाब। नदी में उफान, संकट में प्राण। सैलाब के सितम की तस्वीरें बिहार के दरभंगा की, जहां बाढ़ और बारिश कहर बनकर टूटी है। जिले के सिहवाड़ा प्रखंड में रिंग बांध पानी की तेज धार को सह नहीं सका और धराशायी हो गया। बांध टूटते ही चारों तरफ पानी ही पानी नजर आने लगा। कई गांवों में अफरा तफरी मच गई। 500 परिवार इससे प्रभावित हुए। समस्तीपुर में बूढ़ी गंडक, बागमती और करे नदी पूरी उफान पर है। यहाँ चारों ओर तबाही ही तबाही है। नदियां सब कुछ डुबा लेने को आमादा है। जिले के 10 प्रखंडों में से 5 प्रखंड बाढ़ से प्रभावित हो चुके हैं। अररिया से होकर बहने वाली नदियों ने फिर रौद्र रूप धारण कर लिया है। परमान, बकरा और कनकई नदियों का जलस्तर फिर से बढ़ने लगा है, जिससे फिर से बाढ़ जैसे हालात हो रहे हैं। लोगों की परेशानी फिर से बढ़ने लगी है। घरों में फिर से पानी भरने लगा है। बिहार के 12 जिलों में बाढ़ ने तबाही मचाई हुई है। बाढ़ से सबसे खराब हाल असम का है। राज्य के आधे से ज्यादा जिले बाढ़ में डूबे हुए हैं। असम की ये तस्वीरें नलबाड़ी जिले की, जहां भूटान से आई तबाही ने सैकड़ों गांवों को जलमग्न कर दिया। बालीतारा और सताईबाड़ी इलाके में सेना ने रेस्क्यू ऑपरेशन चलाकर लोगों को बाहर निकाला। जिले के 45 गांव अभी भी पूरी तरह से बाढ़ की चपेट में हैं। राजस्थान में भी आसमानी आफत ने लोगों की जिंदगी को मुश्किल में डाल दिया है। सीकर जिले में भारी बारिश ने जमकर तबाही मचाई। देखिए कैसे एक बाइक सवार उफनते नाले में जिंदगी की जद्दोजहद कर रहा है। अचानक उफनते नाले में बाइक सवार का संतुलन बिगड़ गया और देखते ही देखते युवक पानी के सैलाब में बह गया। अब जरा सीकर की दूसरी तस्वीर देखिए। मौत का मंजर देखकर किसी का भी दिल दहल जाए। देखिए उफनते नाले के बीच कुछ लोग बच्चे के साथ इस पानी को पार करने की कोशिश कर रहे हैं। पानी के सैलाब में हर किसी के पैर डगमगा रहे हैं। तभी एक बच्चा पानी के तेज बहाव में बह जाता है। किसी तरह बच्चे की जान लोगों ने बचा ली। मौत के मंजर की एक और तस्वीर राजस्थान के 12 जिले की है, जहां नदी पर बनी पुलिया पार करने के दौरान 2 युवक बाइक सहित बह गए। राजस्थान में पिछले 2 दिनों से हो रही मूसलाधार बारिश ने जनजीवन अस्त व्यस्त कर दिया। गलियों और नालियों में फर्क मिट गया। लोग त्राही त्राही कर रहे हैं। मरुधरा में आसमानी आफत अब लोगों की जिंदगी पर भारी पड़ रही है। जम्मू कश्मीर के कठुआ में उस वक्त 24 से ज्यादा लोगों की जान आफत में पड़ गई, जब बारिश के दौरान एक बस नाले के तेज बहाव में फंस गई। बस जब नाले के बीचों बीच पहुंची तो पानी के तेज बहाव के कारण नीचे जाने लगी। जानकारी मिलते ही बड़ी संख्या में स्थानीय लोग मौके पर आ गए और रेस्क्यू कर लोगों को बाहर निकाला। ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया।